तो क्या चल रहा है? और है ना, मैं भी उसको वही बोल रही थी। नहीं मतलब 31st का कुछ ऐसा प्लान नहीं है। हाँ ठीक थी एग्जाम्स, चलते हैं, हाँ कहीं चलते हैं। हाँ सब जगह खचाखच भरी हुई होती है एकदम मेरे नाक की तरह। हाँ सेकंड तक सोने मिलेगा अच्छे से। हाँ बहुत नाटक करती है वो। एक मिनट, तूने मेरा रुमाल देखा क्या? एक मिनट, नहीं आई। हाँ जिम ज्वाइन करना है जैन से। तो टिश्यू है क्या तेरे पास? हाँ हाँ चल चल निकलते हैं। एक मिनट चेक कर तो जरा।